नमस्कार, प्रणाम प्रणाम। स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल लक्ष्मी चंद ब्लॉग्स में। आज मेरी आवाज़ आपको थोड़ा अलग लग रही होगी ना, खांसी हो रही है इतनी भयंकर। एक्चुअली ये रूप है वेलकम खांसी का, इसे कहते हैं वेलकम खांसी। अगर आपको खांसी हो और ब्लॉग भी बनाना है, भाई ब्लॉग तो ज़रूर बनाना है, रोज़ ही बनने ना, तो खांसी के रूप में। अब खांसी आ रही है तो कहाँ करें, क्या करें, मतलब कैमरा तो ऑन है, तो इसे कहा जाता है वेलकम खांसी। आज आपको इस व्लॉग में खांसी के भिन्न भिन्न रूप देखने को मिलेंगे और टाइटल भी कुछ इसी टाइप का एक बहुत ही चंकी फंकी होने वाला है टाइटल, तो बने रहिए व्लॉग में। आज का व्लॉग होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, खांसी स्पेशल ब्लॉग है। आज मैं आपको भिन्न भिन्न प्रकार से खांसने के तरीके बताऊंगी। पहला तरीका तो आपने देख लिया, ऐसे खांसे कि पूरा शरीर ही हिल जाए। अब टाइम टाइम पर आपको अलग अलग तरीके बताए जाएंगे खांसने के, ठीक है। अब क्या करा जाए, खांसी हो रही तो अब ब्लॉगर को तो दिखाना पड़ता है ना, मतलब उसके साथ क्या हो रहा है, जो भी हो रहा है वो बताता है। तो खांसी हो रही तो खांसी के बारे में बताएगा। देखिए ऐसी भयंकर खांसी हो रही ना, मैं क्या बताऊँ। तो मिलते हैं आगे वीडियो में, एंड तक ज़रूर देखिए। बहुत ही चटपटा सा फनी सा वीडियो होने वाला है ये। मिलते हैं खांसी स्पेशल ब्लॉग में आगे। तो गाइस, जैसा कि आज का ब्लॉग बहुत ही स्पेशल एंड इंटरेस्टिंग एंड क्या है, फनी है। क्योंकि आज आपको बताए जा रहे हैं खांसने के तरीके, हाउ टू काफ, मतलब कैसे खांसें। खांसना भी एक कला है। जैसे कि अब ये भी डिपेंड करता है कि आप कहाँ हैं, ऑफिस में हैं, कहीं बाहर हैं या अपने घर पे हैं। अब पहले मैं बताऊंगी, अगर आप ऑफिस में हैं या अपने स्कूल में हैं तो कैसे खांसेंगे आप, ठीक है। आपको गले में खुजली हो रही, बहुत खांसी लगी, तो आप ऐसे ही खांसेंगे। और सबसे पहली बात, खांसते समय मुंह पे हाथ जरूर लगाना है ताकि किसी और को ना हो, इसके बचाव के लिए आप मुंह पे हाथ लगाएंगे। अब फर्स्ट, जब आप हो ऑफिस या अपने स्कूल में तो कैसे खांसे। हैंकी रहेगा आपके पास। ये तो हो गया जब आप स्कूल पे हैं। एक सभ्य तरीके से खांसना है आपको, जंगलियों की तरह नहीं खांसना है। सेकेंडली, जब आप हैं अपने घर में, और अपने घर में तो यार बंदा मतलब कैसे भी रह सकता है और इसलिए वो कैसे भी खांस सकता है। तो आज मैं आपको सिखाऊंगी घर में खांसने का नायाब तरीका, और वो है मुझे पता है इस वीडियो को देखने के बाद पक्का मुझे गालियां पड़ने वाली है, और हो सके तो मुझे टमाटर फेंक के मारना, और अंडे तो नहीं, अंडे नहीं चाहिए, टमाटर फेंक के मारना, वो भी ज्यादा पके नहीं होने चाहिए, हल्के हल्के कच्चे हो। तो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा, बहुत ही फनी ब्लॉग था। क्योंकि मेरी आवाज बैठी थी, बहुत खांसी हो रही थी मुझे, फिर मुझे लगा क्या जो बनाया जाए यार, क्या बनाया जाए, ब्लॉग भी बनाना जरूरी है। मैंने कहा क्यों ना आपको खांसने के तरीके बताए जाए। तो आपको आज का ब्लॉग कैसा लगा प्लीज कमेंट में जरूर बताइएगा, और कमेंट में ये भी बताइएगा कि आप घर पे कैसे खांसते हैं और बाहर कैसे खांसते हैं। ओके, बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप स्माइलिंग, सी यू इन द नेक्स्ट ब्लॉग।